तो ये हमारा लोड जा रहा है, आज देख रहे हैं आप, लोड भेज रहे हैं और जा रहा है। उठाओ भाई, टाइट लाओ। रिंग का लोड है हमारा, रिंग का काम हो रहा है तो और लोड जा रहा है पूरा, देख सकते हैं पूरा चला जा रहा है ऊपर तक। तो देखिए हमारा 28 माले का ये बिल्डिंग है, 31 माले का बिल्डिंग है, 31 माले का स्लैब अभी चल रहा है, उसके लिए जा रहा है। और बिल्डिंग हमारा 34 माले का है। तो आप लोग लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करना है।